his dive to perfection. And he gets it. The big forward has come for Manjot Kalra. भारत ने अंडर 19 वर्ल्ड कप जीत लिया। फाइनल में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को 8 विकेटों से शिकस्त दे दी। ऑस्ट्रेलिया ने पहले खेलते हुए 216 रन बनाए। भारत ने मुकर्ररा हदफ सिर्फ 2 विकेटों पर पूरा कर लिया। भारत ने चौथी बार अंडर 19 वर्ल्ड कप जीता और भारत ने आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप जीत लिया। ऑस्ट्रेलिया को 8 विकेटों से शिकस्त। अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप का टाइटल भारत के नाम। फाइनल में ऑस्ट्रेलिया को 8 विकेटों से शिकस्त। कैंगरूज ने भारतीय सुरमाओं को जीत के लिए 217 रन का हदफ दिया। भारत ने हदफ 39वें ओवर में हासिल कर लिया। Here's a little bit of movement off the seam, but Gregory Brathwaite says there's the first runs courtesy of an extra. He's up against Max Bryant, who's simply punched this down the ground. This time, gone, Bryant. Oh, look at that. Simple catch for that man, Nagakoti. Yep. Nicely played. Brilliant from Nagakoti. Brilliant wicket keeping. Every now and then he just offers up some width and he's been punished. Oh, beautiful over. Culminates with a wicket. Yeah. Comfortable little stroke. Out to the cover sweeper to bring up a half century for Jonathan Merlot. So well played, young man. Spin on, and Merlot, he likes it there. Ball straight back at him. That is a soft dismissal, just enough grip, leading edge, straight back to the bowler. Oh, inside nick, that is an excellent bit of work. Reverse sweep. In the air, should be taken, comfortably is. Oh, brilliant, yeah. And he's going to have to do most of the scoring. Another chance, no, just short, good effort. Very good attempt. Oh, and that might be out as well. That might be out, yes it is. Oh, is that a little edge? Was a little edge, he was going to walk off, yes. He's been given a thought for a moment that Ryan Hadley was about to walk off anyway, and then he decided the umpire hadn't put his finger up, so I better stay. I'll wait for the decision to be made. India have done magnificently well. So India will need 217 to win. They'll have to go at just under 4.5 for over. Nice. Throw that back. That's got some air miles on it. That sounded extremely sweet off Prithvi Shaw's bat. Oh, exhibition at the moment. Oh, it's all over the place. Big shot down the ground. Make that 50 for Manjot Kalra. Well, that is hit really hard as well. Yeah. Yes, he has. Oh, big. Watch out on the banks. Oh, hit very firmly and in the gap for four.
And he gets it. The big moment has come for Manjot Kalra. The final of the Under-19 World Cup. And he delivers with 100 in style. There it is. India lift the Under-19 World Cup. New Zealand 2018. And the celebrations will go on for a long, long time tonight. They've been outstanding, and the future stars of Indian cricket have arrived in style. Champions of the Under-19 World Cup in New Zealand 2018 with a handsome victory over Australia with the biggest margin in the history of the tournament. World champions banne ka waqt aa gaya hai. Darasal World Cup jeetna ek baat hai, World champion hona dusri baat hai, kyunki ye team na sirf World Cup jeetegi बल्कि वर्ल्ड चैंपियन है. दूर दूर तक इस टीम का किसी ने मुकाबला नहीं किया. फाइनल में बुरी तरह से भारत रौंदने जा रहा है ऑस्ट्रेलिया को. सिर्फ 217 का लक्ष्य है और इस वक्त भारत को दो रन चाहिए, यानी कि एक गेंद एक हिट भारत को अंडर 19 टीम को वर्ल्ड चैंपियन एक बार फिर बना सकती है. और ये रिकॉर्ड चौथी बार भारत अंडर 19 वर्ल्ड चैंपियन बनेगा. और इसके साथ ही भारत इंडिया अंडर 19 वर्ल्ड चैंपियंस बन गए हैं. 8 विकेट से भारत ने एक बड़ा मुकाबला जीता है, बहुत ही बड़ी शानदार जीत. ऑस्ट्रेलिया जैसी मजबूत टीम को बुरी तरह से भारत ने फाइनल में हरा दिया. 8 विकेट से बड़ी जीत. चौथी बार भारत अंडर 19 वर्ल्ड चैंपियन बना है और इस टीम ने न सिर्फ भारत को खिताब दिलाया है बल्कि हो सकता है आने वाले वक्त के लिए, भविष्य के लिए कई नए सितारे. दिल्ली के मंजोत कालरा नॉट आउट रहे 101 रन बनाकर. हार्दिक देसाई भी नॉट आउट रहे, उन्होंने 47 रन बनाए हैं. और भारत ने 67 गेंदे रहते 67 बॉल्स, जी हां 67 गेंदे रहते भारत ने इस लक्ष्य को हासिल किया. ऑस्ट्रेलिया ने सिर्फ 216 रन बनाए थे फाइनल में. भारत की टीम जिस तरह से इस वर्ल्ड कप में खेली है, यह साफ था कि 217 रन बनाने में दिक्कत ही नहीं आएगी और दिक्कत आई भी नहीं. शुरू से ही भारत के बल्लेबाजों ने तेज बल्लेबाजी की. पृथ्वी शॉ ने 29 रन बनाए, शुभमन गिल ने 31 रन बनाए. दरअसल इस टूर्नामेंट में शुभमन गिल पहली बार हाफ सेंचुरी से नीचे आउट हुए हैं. और साथ ही साथ पूरे मुल्क में ये राशिका मेरी सहयोगी दिख रही है, ये मामी के घर पे है आज तक. पर अब न सिर्फ इस मैच की हाइलाइट्स होगी बल्कि पूरे हिंदुस्तान में जो युवा टीम वर्ल्ड चैंपियन बनने का जश्न मनाया जाएगा वो भी आप देखेंगे. तकरीबन हर खिलाड़ी के घर पर आज तक की टीम मौजूद है. और ये नजारा है मावी के घर. इन खिलाड़ियों के लिए, पूरे मुल्क के लिए और इनके परिवार के लिए बहुत ज्यादा मायने हैं इस जीत के. मेरे साथ मदन लाल जी हैं जो कि वर्ल्ड चैंपियन हैं. और वर्ल्ड चैंपियन कैसे बना जाता है इनसे बेहतर कौन बताएगा. उस वक्त भारत वर्ल्ड कप जीता था जब किसी ने सोचा भी नहीं था, 1983 में. और शायद पाजी आज 1983 25 जून की देन है कि 3 फरवरी 2018 में भी भारत वर्ल्ड चैंपियन है. भारत के इन युवा खिलाड़ियों ने कमाल नहीं किया है बल्कि मैं तो कहूंगा कि सुपर कमाल किया, सुपर कमाल किया है. बिल्कुल सही कहा आपने, क्योंकि देखिए इनकी जितनी भी परफॉर्मेंस रही है बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस है. वन साइडेड इन्होंने हर मैच को हमें जीता है. तो ये आपकी बात बिल्कुल सही है कि देखिए सारे भारत में जश्न मनाया जा रहा है क्योंकि ये इंडिया के लिए भी बहुत बड़ी बात है. क्योंकि इंडिया जब ऐसी चीज़ें, अच्छी चीज़ें जब होती हैं बिल्कुल, तो आपका कॉन्फिडेंस भी जो है था बूस्ट होता है और आपकी क्रिकेट बड़ी ग्रोथ ग्रोथ होती है. ये सब चीज़ें होना बड़ा ज़रूरी है. कमाल है. आप आज तक की स्क्रीन पर देखिए ये 4 तस्वीरें हैं. 2000 में भारत ने श्रीलंका में पहली बार अंडर 19 वर्ल्ड कप जीता था. उस टीम में मोहम्मद कैफ थे, युवराज सिंह थे, रितेंद्र सोडी थे, कई खिलाड़ी भारत के लिए खेले. उसके बाद 2008 में विराट कोहली की कप्तानी में मलेशिया में, 12 में उन्मुख चंद की कप्तानी में भारत को जीत मिली थी और आज पृथ्वी शॉ की कप्तानी में भारत को ये यादगार जीत मिली है. और शायद ये सबसे बड़ी जीत है पर मैं कल भी हम बात कर रहे थे ना, 2003 रिकी पॉन्टिंग की ऑस्ट्रेलिया की तरह ये भारत की टीम ऐसी खेली है कि ये एक नंबर तो है
लेकिन दो नंबर इनके सामने कोई भी नहीं है। नहीं, कोई भी नहीं था, क्योंकि जितने भी मैच मुकाबले हुए हैं उसमें देखने को यही है मिला है कि हमारे जो टॉप के बैट्समैन ऑर्डर है उन्होंने ही मैच खत्म कर दिया। उसके साथ साथ हम अगर आप बॉलिंग अटैक की बात करें, आज भी देखिए उन्होंने 216 रन पे आउट किया है, जो कि इतना अच्छा स्कोर नहीं है। पर ये होता क्या है कि इसको 216 करने के लिए वर्ल्ड कप फाइनल है, इसमें थोड़ा सा आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। पर फिर भी अगर आप देखें, इन्होंने बड़ा अच्छी तरह चेज किया है और सिर्फ दो खिलाड़ी इनके आउट हुए हैं, तो ये यही दर्शाता है कि भारतीय के जो क्रिकेट है इस वक्त काफ़ी मजबूत स्थिति में है। और ये जितने भी खिलाड़ी खेले हैं इसमें तो मेरे को लग रहा है कि बहुत टैलेंटेड खिलाड़ी इस टीम में है, चाहे वो आप बॉलर की बात कर लीजिए, चाहे आप बैट्समैन की बात कर लीजिए। तो ये एक माहौल बनता है क्रिकेट में भारत का। तो आजकल क्या है कि जो हमारे खिलाड़ी हैं, जूनियर खिलाड़ी हैं, ये कोशिश भी करते हैं, ट्राई ज़्यादा करते हैं, कोशिश अच्छे करते हैं। कई बार ऐसा होता था कि पीछे जब इतना ज़्यादा क्रिकेट में ग्रोथ नहीं हुई थी, कई ऐसे खिलाड़ी अच्छे खिलाड़ी थे जो कि ट्राई करते थे पर अब छोड़ देते थे, पर ये खिलाड़ी जो उनको मोटिवेशन लेवल क्या है कि हाँ हमने ट्राई करना है। बिल्कुल सही खेल, पाजी स्किल के साथ साथ देखा जाए टेम्परामेंट भी खिलाड़ी ने दिखाया, क्योंकि वर्ल्ड कप का फाइनल हो और वो भी ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के खिलाफ हो, भारत ऐसे खेला जैसे दूर दूर तक कोई नहीं। बात की गेंदबाजी की, मैं देख रहा था पृथ्वी शॉ ने जिस तरह से वो 260 और 216 का फर्क तेज गेंदबाजों को लेकर आए, तेज गेंदबाज आते हैं और बीच में आकर तेज गेंदबाज खेलने ऑस्ट्रेलिया के लिए मुश्किल हो जाते हैं। वही उन्होंने टीम उन्होंने इंतजार नहीं किया कि 50वें ओवर तक जाएंगे हम, उन्होंने कहा इस टीम को अभी से खत्म कर दो। नहीं देखिए, अगर आप इंतजार करते हैं तो हो सकता है कि 216 की जगह 260 रन भी बन सकते थे। तो जो आपको अटैक करना है वो उसी टाइम पे अटैक करना है जबकि उनकी टीम जो अंडर प्रेशर आई हो, और क्योंकि एक बात और थी कि इनके विकेट्स गिरते चले जा रहे थे ऑस्ट्रेलिया के, तो वहाँ पे प्रेशर डालना बड़ा जरूरी था, वहाँ पे रिलीज नहीं कर सकते। अगर आप रिलीज करते हैं तो 260-270 रन बनते हैं, जो कि मुश्किल भी बढ़ जाती है टीम के लिए। पर एज ए कैप्टन पृथ्वी शॉ बहुत उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया, उसके साथ साथ उनकी बैटिंग का प्रदर्शन बड़ा अच्छा रहा है। पर यह है कि बड़ी मच्योरिटी दिखाई है इस टीम ने, जो आज मनोज कालरा ने जो या मैंने कहता कि स्पॉटलेस, किसको कहते हैं ना, फ्लॉलेस, ऐसी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दी है। तो ऐसे ही स्टार बनते हैं, आपको एक फाइनल में जाके रन बनाना वो कितना कॉन्फिडेंस। सही बात है, मुझे लगता है गगन मेरे सहयोगी मुझे